पेड़ पर तोते चहचहा रहे हैं, उनकी आवाज से पूरा माहौल गूंज रहा है। चीकू और टिंकू पेड़ की एक डाल पर आराम से बैठे हैं, शायद तोतों की बातें सुन रहे हैं या बस प्रकृति का आनंद ले रहे हैं। तभी अचानक आसमान से मिठू उड़ता हुआ आता है, जैसे किसी दोस्त से मिलने आया हो। अरे वाह, देखो तो चीकू और टिंकू फिर से आलसी बैठे हैं। चीकू, धीरे से भाई, फिर शुरू हो गया। टिंकू, रोज रोज यही करता है। बबलू बंदर झूले पर झूल रहा था, हवा में उछलते कूदते हुए उसे बहुत मजा आ रहा था। तभी मिठू वहीं आता है और बबलू को झूलते देख मजाक उड़ाने लगता है। अरे वाह बबलू, क्या करतब दिखा रहे हो, लग रहा है जैसे कोई बड़ा कलाकार हो, मिठू हंसते हुए बोला। बबलू ने झूलना रोक दिया और उदास होकर मिठू की तरफ देखा। मैं बस मजा कर रहा था। चीकू और टिंकू एक पेड़ के नीचे उदास बैठे थे, उनके चेहरे लटके हुए थे। चीकू, बबलू भैया अब तो हद हो गई, उसने एक लंबी सांस ली। टिंकू, मिठू की बातें सुनकर अब हंसी नहीं आती, दुख होता है। उसकी आवाज में निराशा थी। तभी बबलू वहां आता है और उन्हें उदास देखकर पूछता है, क्या हुआ तुम दोनों को, इतने मायूस क्यों हो? बबलू, तो फिर अगली बार उस पर चाल चलते हैं। उसकी आंखों में शरारत चमक उठी। मिठू फिर आता है और मजाक उड़ाना शुरू करता है, लेकिन इस बार सबका रवैया अलग होता है। चीकू हंसते हुए, अरे मिठू भाई, आप तो कमाल हो, एकदम बंदर जैसे हरकतें करते हो। टिंकू, हाँ हाँ, आज से आप बंदर राजा मिठू कहलाओगे। बबलू पत्तों का मुकुट देते हुए, ये लो तुम्हारा ताज। मिठू भावुक होकर, मुझे समझ आ गया, मैं गलत था, माफ करना दोस्तों, अब मैं किसी को परेशान नहीं करूंगा। सब आपस में गले मिलते हैं, जंगल में फिर से शांति लौट आती है। बबलू, दोस्ती में मस्ती होनी चाहिए, मजाक नहीं। चीकू, सच्चे दोस्त वही जो एक दूसरे को सुधारें। सब चलो अब मिलकर फल खाते हैं।